मिक्स्ड वेजिटेबल सूप बनाने के लिए हमें चाहिए 125 ग्राम गाजर, 50 ग्राम फ्रांस बीन्स, 100 ग्राम फूल गोभी, 75 ग्राम आलू, 50 ग्राम मटर के दाने, आधा इंच टुकड़ा दालचीनी, 1 तेज पत्ता, 4 लौंग, 6 काली मिर्च के दाने, 250 मिलीलीटर पानी, 250 ग्राम टमाटर पिसा हुआ, 1 बड़ा चम्मच मक्खन, 1.5 चम्मच सोया सॉस, 2 छोटा चम्मच कॉर्नफ्लावर और 125 मिलीलीटर दूध। 1 लीटर के बर्तन में 250 मिलीलीटर पानी, तेज पत्ता, लौंग, काली मिर्च व दालचीनी को 100% पावर पर 3 मिनट तक माइक्रोवेव करें। अब इसमें कटी सब्जियां व मटर डालकर ऑटो कुक फ्रेश वेजिटेबल्स पर 400 ग्राम मात्रा बढ़ाकर माइक्रोवेव करें। पकाते समय एक बार चलाएं। 5 मिनट तक ढक कर रखें। सब्जियों का पानी छानकर अलग रख लें। खड़ा गर्म मसाला निकालकर सब्जियां अलग रखें। 2 लीटर के बर्तन में मक्खन डालकर 100% पावर पर 40 सेकंड गर्म करें। अब इसमें पिसे टमाटर डालकर 100% पावर पर 5 मिनट तक माइक्रोवेव करें। पकाते समय एक बार चलाएं। अब इसमें पकी हुई सब्जियां, सब्जियों का पानी, दूध, नमक, काली मिर्च पाउडर और सोया सॉस डालकर मिलाएं तथा 100% पावर पर 6 मिनट तक उबाल लें। अब कॉर्नफ्लावर को थोड़े से पानी में घोल लें और उबलते सूप में डालकर मिला दें। इसके बाद 80% पावर पर 3 से 5 मिनट तक गाढ़ा होने तक माइक्रोवेव करें। और अब नींबू का रस छिड़ककर गर्मा गर्म परोसें।